हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल बजीज़ लवर। मैं हूं आपका दोस्त असमत। मैं आपके लिए मेरे बजीज़ के साथ वीडियो लाया हूं। मैं इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर नया हूं। दोस्तों, आप सबका प्यार और साथ चाहिए तो एक लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरे चैनल में लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं आपके लिए हर दिन एक रोज़ नया वीडियो लाता रहूँगा अपने बजीज़ के साथ। आओ मैं आपको दिखाता हूँ अपना कॉलोनी। ये देखो, अब मेरा कॉलोनी है बजीज़ के लिए। परफेक्ट कॉलोनी है। पूरा सेटअप आपको दिखाता हूँ। ये रहा मेरा पूरा सेटअप। दोस्तों, एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। जब भी मैं आपके लिए नया वीडियो लाता रहूं, आपको नोटिफिकेशन जल्द से मिल जाता है। दोस्तों, मुझे हेल्प करिए, मैं आपके लिए हर दिन एक नया वीडियो लाता रहूँगा। लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और मैं बजीज़ का हर एक इन्फॉर्मेशन आपको डालता रहूँगा। दोस्तों, ये देखो अपना बजीज़ का। चलो मैं आपको ले जाता हूँ अपने कॉलोनी के अंदर। लो, अब आ गए हम अपने कॉलोनी के अंदर। आप देख सकते होंगे बजीज़ के लिए हमने बनाया है, बॉक्स रखा है, बॉक्स लगा दिया है और मटकी भी 2-3 टंगाए हैं। आप देख लीजिए पूरा सेटअप। और नीचे के हमने मट्टी छोड़ दिया है। रहने दो मट्टी, उनके लिए, उनकी सेहत के लिए सही है, नेचर के लिए सही होगा। दोस्तों, यूट्यूब पर मैं नया हूं। अगर कोई मिस्टेक हो गई होगी अपलोड करने में तो आप लोग सजेशन दे सकते हैं। सजेशन दीजिए, मैं फिर नया वीडियो आपके लिए डालूँगा हर दिन सुबह। ये देखिए, मैंने पूरा सेटअप करवाया है बजीज़। नेक्स्ट वीडियो पे आपको अपना ग्रोथ दिखाऊंगा बजीज़ के। बजीज़ जो मेरे ग्रोथ करे हैं उन्हें दिखाऊंगा।